अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी ये सोमोकाल सिरप है और ख़ांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। सुबह शाम दो दो चम्मच इस्तेमाल करें। इन मौसम में ख़ांसी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो आप अपने बच्चों को और ख़ुद बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह शाम दो दो चम्मच इस्तेमाल करने से आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। ये आज़माएँ और ज़रूर पिएँ। इसके इस्तेमाल से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे।